अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और नमस्ते। ये हमारे पास दो चार्जर कार है, इसका भी हम जा रहे हैं इंजन चढ़ाने के लिए। आपको इंजन दिखाता हूँ, कितना हाई फाई इंजन इसका इंजन 16 प्लग रखते हैं इसमें, 16 प्लग, दो इधर दो इधर दो इधर दो इधर, 8 प्लग एक हेड में लगेगा, 8 प्लग दूसरा हेड में लगेगा। ये इंजन है। अभी इसको हम बैठाएंगे, इसमें सारा प्रोसेस कंप्लीट है, बस एक आदमी की हेल्प चाहिए तो वो आएगा भी, और उसके बाद इसमें इंजन बैठा देंगे और फिर सारा फिटिंग चालू।